साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच डिस्कस करेंगे एल्कॉफ ऑरेंज कफ सिरप। साथियों ऑरेंज कलर है इसलिए ऑरेंज भी इसमें लिखा है, अदरवाइज एल्कॉफ सिरप भी केमिस्ट से मांगेंगे आसानी से मिल जाएगा। साथियों एल्कॉफ सिरप है क्या, इसके बारे में बात करेंगे, डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे और बेस्ट कंपोजिशन के बारे में जानेंगे एंड व्हाट इज द यूज एंड बेनिफिट, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क इन द बॉडी। बॉडी पे वर्क कैसे करता है, डोजेज एंड डायरेक्शन फॉर यूज, इंस्ट्रक्शन, कंट्राइंडिकेशन की बात करेंगे। साथियों एल्कॉफ सिरप इज यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ विद म्यूकस। कहने का मतलब है सर्दी होने के बाद जो खांसी आने लगती है उसमें इस्तेमाल करने वाली सिरप है। म्यूकस जो होता है, बलगम होता है, वो शरीर मतलब फेफड़ों के अंदर, श्वास नली के अंदर, गले के अंदर जम जाता है। उसको क्या करता है कि उसको जो है लूज करके ये बाहर निकालने का काम करती है। कहने का मतलब एक्सपेल कफ फ्रॉम द बॉडी, उसको जो है उसके लिए बहुत अच्छी जो है कफ सिरप है। कहने का मतलब है एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। इट थिन्स म्यूकस इन दी नोज, और ये क्या करता है, नाक के अंदर अगर म्यूकस जो है बलगम जम गया है या विंड पाइप के अंदर, गले की सांस नली के अंदर या फेफड़े के अंदर, लंग्स के अंदर, तो उसको जो है लूज करके बाहर निकाल देती है। मेक इट ईजियर टू कफ आउट, और आसानी से निकाल देती है। एंड इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम रनिंग नोज। अगर किसी को बहुत सर्दी हो गई है, छींक आ रही है बहुत ज़्यादा, जुखाम हो गया है, आंखें लाल हो गई हैं, वाटरी आइज हो गई हैं, इचिंग भी हो रही है नाक के अंदर, गले के अंदर इचिंग हो रही है, और जो है क्या होता है कि सर्दी लगी है, ऐसे केस में जो है इस सिरप का इस्तेमाल करेंगे तुरंत आराम मिल जाएगा। साथियों एल्कॉफ जो है एल्कम लैबोरेटरीज का प्रोडक्ट है। साथियों ये 78 रुपीज़ की 100 ml की सिरप है, सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें 3 कॉम्बिनेशन कंपोजिशन है। जब भी परचेज करेंगे, देखिए साथियों यहाँ पे लिखा है ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड मिला है, टर्ब्यूटिलीन सल्फेट मिला है एंड गुएफेंसिन और मेंथॉल जो है इसमें मिला हुआ है, मेंथा पाइपरेटा मिला हुआ है। साथियों इसके यूजेस की बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया, ट्रीटमेंट ऑफ कफ विद म्यूकस एंड इट रिलीव द सिम्टम्स लाइक टाइटनेस इन चेस्ट। फेफड़े के अंदर और चेस्ट में बहुत ही टाइटनेस हो जाती है, जकड़न हो जाती है, उसको तुरंत ठीक करता है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग है, उसको तुरंत ठीक करता है। छींक बहुत आ रहा है, विजिंग है, उसको तुरंत ठीक करता है। कफिंग हो रही है, रनिंग नोज हो रही है, वाटरी आइज हैं, जुखाम की वजह से बहुत तेज जो है छींकना होता है, खांसी आ जाती है, उसमें बहुत अच्छा ये उपयोग में आता हुआ सिरप है। साथियों बहुत अच्छी कफ सिरप है, सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसको पीने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे नोजिया, कभी कभार किसी पर्सन को डायरिया हो जाता है और खाना नहीं डाइजेस्ट होता है, स्टमक में पेन ऐसा होने लगता है और पसीना निकलने लगता है इसको पीने से, और सर में दर्द होने लगता है और स्किन रैशेस होने के चांस होते हैं। अदरवाइज सीवियर साइड इफेक्ट होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिलें। साथियों हाउ टू वर्क एल्कॉफ सिरप इन द बॉडी। कहने का मतलब है जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया था, 3 कॉम्बिनेशन सिरप है जिसमें गुएफेंसिन मिला है, टर्ब्यूटिलीन मिला है, ब्रोमैक्सिन मिला है। सभी को मिला के काम इसका है कि टू ट्रीट कफ विद म्यूकस, मतलब खांसी जो हो जाती है उसमें इस्तेमाल करने वाली ये दवा है। साथियों जो गुएफेंसिन इसमें मिला है एक तरह का एक्सपेक्टोरेंट है, डिक्रीज द थिकनेस ऑफ म्यूकस। बलगम को क्या करता है, मतलब पतला कर देता है, और उससे क्या होता है रिमूव फ्रॉम द एयरवेज, और उससे फेफड़े की श्वास नली से आराम से निकल जाता है। जो टर्ब्यूटिलीन है, ये तो गुएफेंसिन के बारे में बताया, टर्ब्यूटिलीन है वो ब्रांको डायलेटर है, और ये क्या करता है रिलैक्सेस द मसल्स एयरवेज, और जो एयरवेज में मसल्स है उनको रिलैक्स कर देता है और उनको और चौड़ा कर देता है। उससे क्या होता है कफ आसानी से निकल जाता है और जो है खांसी ठीक हो जाती है। साथियों जो ब्रोमैक्सिन मिला है वो म्यूकोलाइट है, ये क्या करता है लूज द म्यूकस एंड मेक इट ईजियर आउट, और ये शरीर से आसानी से निकल जाता है और उससे खांसी ठीक हो जाती है और किसी तरह का शरीर में विकार नहीं होता है। साथियों डोजेज एंड डायरेक्शन फॉर यूज की बात करेंगे तो एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन और डॉक्टर की सलाह से सिरप की डोज लेना है। अदरवाइज वेट हाइट पे जो है इसका डोज निर्भर करता है। अदरवाइज एडल्ट पर्सन के लिए 5 ml दिन में 3 बार जो है सुबह, दोपहर और रात को इस सिरप को लेना है। साथियों इंट्रैक्शन विद एल्कॉफ सिरप
तो जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जाएं, अगर कोई पहले से दवा खा रहे हैं या बीमारी है ज़रूर बताएं, क्योंकि इंट्रैक्शन होने के चांस है। जैसे कि बीटा ब्लॉकर खा रहे हैं, एटिनोलॉल प्रोपाइनोलॉल खा रहे हैं, उसके साथ इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना है। या फिर लाइसिक्स अगर खा रहे हैं, फ्यूसिमाइड, उसके साथ नहीं खाना है। एस्पिरिन है या कीटोकोनाजोल एंटीफंगल है या एंटीबायोटिक को एजिथ्रो खा रहे हैं, उसके साथ इसका जो है इस्तेमाल नहीं करना है। कंट्राइंडिकेशन की बात करेंगे, अगर हार्ट की प्रॉब्लम है तो उन रोगियों को इसको नहीं खाना है, क्योंकि हार्ट के रेट को बढ़ा देती है। जैसे एरिथीमिया है, बहुत सीवियर अस्थमा है, या किडनी डिजीज है या लीवर डिजीज है, ऐसे केस में सिरप का इस्तेमाल नहीं करना है। तो साथियों, इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।